Hello everyone. I hope that you all are able to listen to me. And thank you very much for joining in for today's session. And while I am thanking you, I'm also grateful to you for allowing me the time to reschedule last week's session to today. It means a lot to me. Last week, due to some technical disturbances, we could not conduct this particular Insta Live session, but I'm very happy Umesh, Rakhi, Varleen, and many more who have joined us and who will be joining us that you gave me that opportunity to do it today, this Saturday. So very warm welcome once again. You all are here for the series Personal Mastery, Season 1, Relationships and You. And episode number 6 or episode number 7. I think it's episode number 7. So episode number 7, Spouse and You. This is what we are here for. Now, specifically when we speak about spouse and you, it's basically, I'm referring to the married life, the couples who are married. And yes, I know. The relationship of a marriage is based on love. This is all what we generally say and hear. I do agree and understand that relationship of marriage and the relationship of love is based on friendship, because this is what we heard in that movie, Kuch Kuch Hota Hai, where Shah Rukh said, Pyar Dosti Hai. And since then, you know, since then I saw in my life also and in others' lives as well, maybe in the lives or maybe in the head, that we started thinking that love is all about friendship. Till the time we cannot make friends with our husband or wife, we cannot love them. This started happening. There was a trend that started happening after that particular movie and dialogue. But then I got married. I started having my own spouse life with my husband. And gradually, I realized that this statement was so untrue. While it was a love marriage, but still, you know, a successful marriage, touched wood by God's grace, and I'm not referring only to my marriage. I'm referring to all the successful marriages which we get inspired by or which we admire a lot. What I have seen is it takes much, much more than friendship. Being friend is not the criteria that you will love someone. It requires a lot many spices and ingredients to actually love someone, to stay in love with someone. And this is what we are going to uncover today, that how can we have that kind of relationship with our spouse, which will actually give us a purposeful life after marriage. Right? We should, in India, it is generally said, na shaadi kara do, settle kara do. Are settle nahi huye? Matlab shaadi nahi ki. So basically, in our country, we refer getting married as getting settled down. But I have seen again, there is a data that backs it, that there is so much of unsettlement in marriages. These days, or maybe in past couple of years, there is a reason to it. There is a psychology which is working against the harmony of our settlement when we are married to someone, whether we are a wife or a husband, doesn't matter. It's happening from both the ends. So let's discuss this today. Hi, Abhi. Thank you for joining in. And we will be discussing it today. And today, to discuss it, because it was spouse and you, I actually convinced my husband to come online with me so that he can ask and share he can ask the questions from his perspective of being a male, of a spouse as a husband. And he can also share his perspective in many of the things from the husband's point of view also, because we need both of them. It cannot be like all feminine. We have masculine energies and powers also, and we need that perspective. And obviously there is no one better than Sumit Gupta, who is my husband as well, or I would say that I'm his wife, because it doesn't matter, we are one, right? Thank you very much, Sumit, for accepting my request. I know that you are not a very camera person,
despite having good photography skills, but you don't like to come on in the front. But I feel very grateful that today you agreed to join and be here with all of us, in front of all of us, for this particular session. It means a lot to all of us, Sumit, I'm telling you, because today we all are going to hear a husband's perspective also, a husband's question as well. So I welcome you, Sumit, for this. And hi, Desi and Piyush, thank you for joining in, and very warm welcome, Sumit. Please unmute yourself. So thank you for inviting me, and a very, very warm welcome to everyone. So over to you. Pleasure, pleasure. Thank you very much for saying over to you. So today, as we know, Sumit, that we planned to cover this topic last week on Saturday. We were all decked up, and thank you very much, Umesh, for saying this. I'm so happy that you are here. It means a lot, Umesh. So coming back to that we wanted to do it last Saturday, but due to some technical issues we couldn't do it. But then today again we wanted to do this. And Sumit, you know that, because we both have conceptualized this particular series and season together. While everyone who is here and who will be here after a while also, I would like to let you know that while you see me as a face of personal mastery, I would say that I get lots of inspiration from the experiences, what the maturity and the insights that Sumit brings in. So when I conceptualized this particular thing and I asked for some inputs, that was the moment when I realized that spouse relationship has to be covered no matter what. This relationship is very debatable these days, specifically when there is a lot of awareness in human rights, women rights, men rights, women day, men's day. There is so much of awareness. I don't know whether this awareness is fruitful to us or not, but maybe we are getting very much possessed with these individualities of being a woman, being a man, like this. So that's the reason, you know, I wanted that we will be covering this. Hi, Preeti Bhavi, thank you so much for joining in. So happy to see you. Thank you for gracing this session. So, you know, when we are going to talk about spouse and you, there are so many disturbances that I get to hear from many of my colleagues, from many of my friends, from many of my clients. And looking back at my own experiences in this 16 years of marriage that we have so far by God's grace, and many more years to come together, I see that there are lots of issues, problems, ego trips, fights, misunderstandings we all go through when we are in a relationship, specifically in the married life between the husband and wife. I have also realized ki, because wife and husband, when they get married, chahe wo love marriage hai ya arranged marriage hai, doesn't matter, but when wife and husband get married, they both are different energies. Even if hamare case mein to it's an inter-religion marriage. I come from a Sikh family and he is from Hindu Baniya family, and now I am a Baniya as well. Because I married him, और हमारे culture में हम अपने husband का culture ही आगे बढ़ाकर लेकर जाते हैं, and this is what I feel, it's a privilege for me that only I can take this thing further, no one else can, right? So what I have seen is कि दो अलग-अलग energies मिलती हैं, and I'm not talking about it in the physical sense. मैं physical sense में बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ emotional and mental level पे, कि मैं अपनी एक एनर्जी लेके आ रही हूँ इमोशनली, मेंटली. मेरा अपना एक माइंडसेट है, मेरे अपने कुछ एक्सपीरियंसेस हैं, मेरी अपनी कंडीशनिंग है, मेरी अपनी कुछ एक अलग अपब्रिंगिंग है, और कल्चर तो डिफरेंट था ही हमारे केस में. हैविंग सेड दिस, जो सुमित है उनकी एक अपनी एनर्जी है, वो अपने एक अलग कल्चर से आते हैं, उनका एक अपना अलग कंडीशनिंग है, अपब्रिंगिंग है, बिलीव्स है, वैल्यूज है. तो जब ये दो डिफरेंट एनर्जी साथ में रह रही हैं और इनको अब साथ में पूरी लाइफ में चीजों को बनाते जाना, वी हैव टू बिल्ड आवर सेल्व अप बेसिकली. सो अब हम अलग डायरेक्शन में अगर चलेंगे
तो बहुत एनर्जी वेस्ट होता है, जो मैंने रियलाइज किया है काफी केसेस में, जो जहां पे मेरे क्लाइंट्स या कुछ मेरे फ्रेंड्स को मैं कभी कभी देखती हूँ कि इतना एनर्जी है कि एज इफ ऐसा लगता है जैसे कि हम लोग ये सोचते हैं कि हस्बैंड एक अलग एंटिटी है और मैं एक अलग एंटिटी हूँ, ऐसा है. जबकि आई फील कि हम कभी भी ऐसे नहीं होते, हम ऐसे होते हैं कि साथ ही हैं. एंड साथ नहीं होंगे तो कहाँ जाएंगे, क्योंकि अगर साथ भी नहीं है, साथ एज इन आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट फिजिकल साथ कि रिश्ते में है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट, आई एम टॉकिंग कि मेंटली इमोशनली जो हमारा विजन है अपनी लाइफ को लेकर, अगर वो विजन में हम साथ नहीं है हस्बैंड एंड वाइफ, तो हम कहीं नहीं लैंड कर सकते, कोई हमको वैल्यू नहीं कर सकता. यस पीपल कैन कम एंड पीपल कैन सिंपथाइज विद अस, आई कम टू यू सुमित आफ्टर दिस, कि अरे हाँ मैं समझ सकता हूँ ऐसा होता है, बट यू नो नो वन कैन टेक अस एनीवेयर एल्स, एनीवेयर वेयर वी वॉन्ट टू गो अपार्ट फ्रॉम दिस स्पाउस दैट वी आर लिविंग विद. एंड बिफोर आई कम टू यू सुमित, आई वुड लाइक टू वेलकम दलजीत. थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग इन, अ वेरी वार्म वेलकम. सुमित ओवर टू यू. So, in continuation to what you have said, so one question coming to my mind. We talk about marriage, right? So, what do you feel marriage is all about? How come the spouse, either one, and even being the two unknown people coming together to start a new life, they become one in terms of thoughts, their life goals, etc. Right, so this doesn't happen with anyone, not even not even with parents, with siblings, with friends. So how is this possible, and what do you have to say about it? Wow, that's a very powerful question, and thank you very much, Sumit, for asking it. And let me know if my understanding is correct. The question means that कि ऐसा क्यों है कि एक हस्बैंड वाइफ ही इतना ज्यादा इमोशनली स्पिरिचुअली मेंटली एंड एंड लेट्स कीप दिस फिजिकल एस्पेक्ट असाइड, क्योंकि वो तो सबको पता ही है, बट देन ये इमोशनली मेंटली स्पिरिचुअली इतना एक कैसे हो सकते हैं, जबकि वाइफ भी अपने पेरेंट्स के साथ इतने सालों तक रही है, हस्बैंड भी इतने सालों तक अपने पेरेंट्स के साथ रहा है, उनके साथ इतना नहीं हो पाता, लाइफ का विजन क्लियरली उनके साथ एक डायरेक्शन में नहीं देख पाते, पर वाइफ और हस्बैंड आपस में एक दूसरे साथ एक नई लाइफ को एक डायरेक्शन में लेके जाने का देख पाते हैं. सो व्हाट इज इट व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर दैट, इज दिस व्हाट योर क्वेश्चन इज? थैंक यस यू. सो व्हाट आई फील इज इस पे इन दीज 16 ईयर्स, सो मैं एंड मुझे लगता है 16 ईयर से भी पहले, जब से हम एक दूसरे को जानते भी थे, आई थिंक सिंस 2003 आई गेस, तो इन दीज ईयर्स वन अंडरस्टैंडिंग दैट आई गेन्ड विद योर हेल्प वॉज कि देर हैज टू बी अ कंप्लीट सरेंडर एंड कमिटमेंट. ये दो ही वर्ड्स हैं. मैं प्यार को भी बीच में नहीं लाना चाहती, क्योंकि प्यार की हर एक की डेफिनेशन अलग है. कोई प्यार को फिजिकल लव समझेगा, कोई प्यार को अपना फर्ज निभाना समझेगा, कोई प्यार को पैम्परिंग समझेगा. सो वी कैन नॉट गेट देयर, क्योंकि हर एक की प्यार की डेफिनेशन अलग हो जाएगी. मैं ये भी नहीं कहना चाहूंगी कि हमें पहले दोस्त होना चाहिए, क्योंकि अरेंज मैरिजेस में जिस टाइम पे हमारे पेरेंट्स की मैरिज हुई है सुमित, वो लोग कहाँ फ्रेंड्स होते थे, वो तो देखते भी नहीं थे. शादी वाले दिन शादी हो गई, उसके बाद शक्ल देख रहे हैं, ऐसा वाला उनका सीन होता था, बट दे हैड अ वंडरफुल मैरिड लाइफ बाय गॉड्स ग्रेस. सो व्हाट आई विल से इज कि सिर्फ दो ही वर्ड्स है जिनपे मैं समराइज कर सकती हूँ, एंड दोज टू वर्ड्स आर कमिटमेंट एंड सरेंडर. बस इतना ही. कमिटमेंट मतलब कि मुझे ये रिश्ता अब चलाना चलाना एज एन आई हैव टू सस्टेन एंड मेंटेन दिस रिलेशनशिप टू द बेस्ट ऑफ माई पॉसिबिलिटी, क्योंकि इवन इफ इट इज अ लव मैरिज, इवन इफ इट इज एन अरेंज मैरिज, मैंने दोनों ही देखी है, लव मैरिज अपने केस में देखी है, अरेंज मैरिज अपने दोस्तों के और अपने कोलिग्स के सेंस में और अपने फैमिली में भी देखी है. एंड व्हाट आई हैव रियलाइज्ड इज दैट कि प्रॉब्लम तो हर जगह सेम ही आती है, इन लॉज के साथ भी, हस्बैंड के साथ भी, हाँ आपकी वाली साइड से भी, मेरी वाली साइड से भी, हर जगह से प्रॉब्लम सबको सेम आ रही है. तो कोई फर्क नहीं है लव और अरेंज में, इतना ही है कि आपको मैं पहले से जान रही हूँ, वो लोग आपस में पहले से नहीं जान रहे, दैट्स द ओनली थिंग. बट द मोमेंट वी गेट कमिटेड,
दैट कि अब मेरी शादी होगी नो मैटर व्हाट, ये अब बेस्ट ऑफ द पोटेंशियल पे मेरी मैरिज चलेगी बस. यू नो आई रिमेम्बर, अगर मैं थोड़ा सा इसको और एक दो लाइन में एक्सप्लेन करना चाहूँ तो आई वुड लाइक टू से कि व्हेन आई गॉट मैरिड टू यू तो मेरे अंदर तो एक जील था कि अगर मेरी मैरिज नहीं चलती, अगर हम बेस्ट कपल की तरह फील नहीं करते ना तो इट इज गोइंग टू बी माई इंसल्ट. मैं तो उसको उस लेवल पे सोचती थी कि मैंने मेरे को होने ही नहीं देना ऐसे, राइट. एंड वी नो कि देर वर चैलेंजेस, देर वर हार्डशिप्स, बट ऐसा होना ही, मेरे को जो चाहिए एक रिलेशनशिप मुझे वो करके रहना है. और मुझे ऐसा लगता है, इट मे साउंड वेरी एंटी फेमिनिज्म, बट मुझे ऐसा लगता है कि शादी जो हमारा यूनियन है या हमारी जो मैरिड लाइफ है वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट से चले. ये काम जो लीड करते हैं, एफर्ट तो दोनों का चाहिए पर जो लीडरशिप है ना वो फीमेल की चाहिए होती है. दैट फीमेल हैज टू, एंड आई थिंक दैट्स द रीजन इन अवर कल्चर फीमेल इज नोन एज शक्ति. शक्ति बोलते हैं ना, आप लोगों को शिव बोलते हैं. शिव मैस्कुलिन है, राइट, और शक्ति फेमिनिन है. तो शक्ति का मतलब ही ये है कि उसके अंदर पूरी शक्ति है कुछ भी हासिल करने की. पर आजकल के टाइम में, पिछले कुछ सालों में, हम इस शक्ति को बर्डन समझने लग पड़े हैं. एज अ फीमेल आई एम शेयरिंग दिस कि मेनी अ टाइम्स एज अ फीमेल वी स्टार्ट कंसिडरिंग इट एज अ बर्डन, वी डोंट टेक इट एज अ पावर. बट द पॉइंट इज कि द मोमेंट वी स्टार्ट कंसिडरिंग दिस एज अ पावर, इंस्टेड ऑफ सेइंग कि हर बारी मैं ही कोशिश करूं की जगह, इफ वी स्टार्ट कंसिडरिंग कि मेरे बिना तो ये हो भी नहीं सकता, मेरे बिना जब तक मैं इसको लीड नहीं करूँ ना तो ये रिलेशनशिप आगे बढ़ भी नहीं पाएगा, ये या फिर ये रिलेशनशिप खूबसूरत बन भी नहीं पाएगा. जैसे ही ये थॉट आएगा ना, यू विल एज अ फीमेल आई विल टेक अ लीड बिकॉज आई नो कि ये स्किल्स मुझ में ही है, राइट. आप में किसी और तरीके के स्किल्स होंगे तभी हम कॉम्प्लीमेंट करते हैं दूसरे को. जो मेल एंड फीमेल है कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, वो सेम सेम नहीं होते, दे आर कॉम्प्लीमेंट्री. तो आप में जो नहीं है वो मुझ में है, जो मुझ में नहीं है वो आप में है. आप अगर काम एंड कंपोज हो तो आप देखोगे कि जो दूसरा स्पाउस है, लाइक अगर हस्बैंड काम एंड कंपोज हो तो जो वाइफ है वो अग्रेसिव होगी. कभी भी दो शांत शांत लोग नहीं ऐसा होते, क्योंकि ऑपोजिट्स come together and then they form a wonderful communion. So to answer your question again in a gist, commitment and surrender is required. Surrender to the relationship, to the responsibility also of the relationship, kyunki shaadi dosti nahi hai. Shaadi ek bahut bada role hai, ek aisi responsibility hai jo humko fulfill karni hai to start living our life in a new direction because it is the starting of a new life. Was I able to answer your question, Sumin? Thank you. Please unmute yourself, and while you do that, Munish, thank you for joining in. I'm so happy that you have graced this session with your presence. So yes, you are able to answer my question very beautifully. So with this second thought is coming to my mind. So when a man, woman marries, right? So what advice you would like to share when they are starting a new life? What should be their expectations with in-laws, with the spouse? What should be the do's, don'ts from both perspective, from male, from female? A wonderful question, very deep question which requires a very detailed answer, I feel. Or when I will try to answer this, because I'm not sure main kitna isko appropriately answer kar paungi. While I will be answering this, I am still learning. So aaj jo main share kar rahi hu aap sab ke sath, puri audience ke sath, ho sakta hai is sharing mein आने वाले महीनों में, आने वाले सालों में कुछ और एडिशन हो जाए, क्योंकि आई कीप ऑन लर्निंग, वी ऑल कीप ऑन लर्निंग. हम एक सेंस बनाते रहते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम आगे चलते हैं. सो नाउ टू आंसर योर क्वेश्चन सुमित, की व्हाट आर द डूज एंड डोंट्स व्हेन पीपल गेट मैरिड. सो मुझे ऐसा लगता है कि
when people decide to get married या when the marriage is happening, सबसे पहले तो mental stability बहुत जरूरी है to actually accept that I am getting married. राइट अब ये लव मैरिज अरेंज मैरिज दोनों के अंदर ही इंक्लूडेड है, अलग नहीं है ये कॉन्सेप्ट. आई हैव टू बी मेंटली एक्सेप्टिंग द फैक्ट दैट आई विल बी मैरिड नाउ आफ्टर दिस डेट. एंड व्हेन आई एम सेइंग दिस, इसका मतलब ये है कि आप देखेंगे और जब हमारी नई नई शादी हुई थी तो मुझे लगता है कि शायद मेरा भी कुछ कुछ थॉट वैसा ही था जो अब आने वाले साल जो बीते हैं साल उनमें ठीक हुआ है. वी डोंट वॉन्ट टू लुक लाइक वी आर मैरिड. राइट जब आजकल एज एन आई मीन जैसे जब भी न्यूली मैरिड कपल होगा तो जैसे ही चूड़ा उतर जाता है गर्ल्स का, नॉर्थ इंडियन इंडिया में चूड़ा डालते हैं. सो एक ट्रेंड है जहां पे वी डोंट वांट, एंड इट्स नॉट ओनली फॉर वुमेन, इट्स फॉर मेल्स आल्सो, कि जैसे ही आपकी शादी को थोड़ा टाइम हो जाता है तो मेल फीमेल बोथ डू नॉट वांट द काइंड ऑफ रिकग्निशन फ्रॉम देयर फेलो पीपल की अच्छा तुम्हारी शादी होगी. उनको अच्छा लगता है जब कोई ये बोलता है कि अरे तुम तो लगते ही नहीं कि तुम शादीशुदा हो. तो सबसे पहला तो यही है, हम प्राउड फील कर जाते हैं कई बार. राइट लाइक जब हमारी नई नई शादी हुई थी सुमित, टू बी एंड यू नो दैट बिकॉज आई हैव शेयर्ड इट विद यू, कि उस समय पे अगर मुझे ऑफिस में आई यूज्ड टू वर्क इन डेल एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, और अगर मुझे मेरे फ्रेंड्स बोल देते थे, कोलीग्स बोल देते थे कि यू नो तू तो अभी भी वैसी लगती है जैसे तू शादी से पहले थी, लगता ही नहीं है कि शादी हुई, तो मैं बड़ा उसको कॉम्प्लीमेंट समझती थी. पर आज की डेट में मुझे लगता है वो तो मेरी इंसल्ट थी. मतलब जब हमारी शादी नहीं है, जब हम अनमैरिड हैं, उस समय पे तो हम किसी और की जिम्मेदारी हैं, हमारे पेरेंट्स की. मतलब उस समय पे तो हम सबॉर्डिनेट हैं अपने पेरेंट्स के, पेरेंट्स ही हैं जो सुपरवाइजर हैं. अब शादी हो रही है इसका मतलब कि मेरा भी प्रमोशन हो जाएगा सुपरवाइजर लेवल पे. राइट पर मैं कह रही हूं कि सुपरवाइजर बना तो दो, मतलब प्रमोशन लेटर दे दो, पर मेरे को ये मत बोलो कि तुम प्रमोट हो गए हो. राइट सो विच मीन्स कि मैं एक्सेप्ट ही नहीं कर रही हूं मेंटली दैट यू नो विद मैरिज आई विल बी प्रमोटेड. सो इसीलिए एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी है दैट नाउ आई विल बी प्रमोटेड. ये मानना है, ये बिलीव करना है. हाय विनी, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन. अनदर थिंग दैट वी रिक्वायर बिफोर मैरिजेस, जो हमारे पेरेंट्स हैं फ्रॉम गर्ल साइड ऑल्सो एंड फ्रॉम बॉयज साइड ऑल्सो, हमारे पेरेंट्स हमें प्रिपेयर करते चले जाएं शुरू से ही. मतलब जैसे ही गर्ल एंड बॉय 15 एडोलेसेंट एज में आते हैं, पेरेंट्स का रोल भी एनहांस हो जाना चाहिए, जहां पे दे कीप ऑन डिस्कसिंग कि रिश्ते कैसे निभाते हैं, जहां पे दे कीप ऑन डिस्कसिंग कि जब कोई नया मेंबर घर में आता है तो कैसे उसकी रिस्पेक्ट रखते हैं, और जो घर में ऑलरेडी मौजूद मेंबर है उनकी भी कैसे रिस्पेक्ट रखते हैं. दे शुड ऑल्सो प्रिपेयर अस कि शादी के बाद कैसे प्रायोरिटी बदल जाती है पर फिर भी जिम्मेदारी रहती है. राइट तो हमारे पेरेंट्स को हमारे मेंटोर का काम करना चाहिए. एंड यू नो वी हैव एन एडोलेसेंट एट आवर होम आल्सो, आवर डॉटर, तो हम भी उस रोल में अब जा रहे हैं जहां पे हम उसको सिखाते हैं, बताते हैं कि रिश्ते ऐसे ही बनाने हैं. बोल देते हैं कई बारी बड़े तो उसका बुरा नहीं मानना है, आपको अपना बेस्ट देना है. राइट और यही चीजें पिछले कुछ सालों में सोची जाती है कि ये प्रेशर देना है. This is not creating a pressure. This is actually creating the awareness that how relationships work, and this is also the preparation part which parents have to do. This is the second thing. पहला तो ये कि हमें accept करना है कि भाई अब मैं married होने वाली हूँ, तो मेरा role, मेरा ओहदा बढ़ रहा है. Second is parents should prepare us for that. Third is that ये, और ये मैं female side से बोलना चाहूँगी कि we have to be completely, we have to completely accept the culture of our husband.
मैंने देखा है बहुत ज्यादा, और हो सकता है कि शुरुआती सालों में मैंने भी ऐसा किया हो. आई विल नॉट से कि मैं तो बिल्कुल मच्योर ही थी. हम एज के साथ मच्योर होते हैं, हमें चीजें समझ आती हैं. बट आई एम ग्रेटफुल कि समझ आई दैट जब आपकी मैरिज हो रही है, अगर सेम रिलीजन में भी मैरिज हो रही है ना, तब भी डिफरेंसेस होते हैं घर के रिचुअल्स में. तो जैसे ही मैरिज हो जा रही है, जो फीमेल है उसका फर्ज है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और उसकी यही कमिटमेंट है कि वो अपने हस्बैंड का कल्चर एकदम से एक्सेप्ट कर ले, और बीच में अपने अपने कुछ जो भी रीति रिवाज है वो ना नहीं आए, क्योंकि शक्ति लेडी ही है, शक्ति फीमेल ही है. फीमेल ही उस प्रॉपर घर को आगे तक बढ़ा सकती है. जो एक वाइफ के पास पावर है घर के रिचुअल को फुलफिल करने की, वो उसी घर की बेटी के पास नहीं है. मतलब व्हाट अ वाइफ कैन डू, हर सिस्टर इन लॉ कैन नॉट डू. हर सिस्टर इन लॉ मतलब ननद, वो ननद नहीं कर सकती. तो ये तो प्रिविलेज है, हम समझ ही नहीं पाते, राइट. सिमिलरली वो जो सिस्टर, वो जो ननद है, सिस्टर इन लॉ है, वो अपने फैमिली में, अपने हस्बैंड के घर पे, मतलब अपना जो शादी के बाद वाला घर है, उस घर में जो वो रिचुअल्स कर सकती है, वो उसकी ननद नहीं कर सकती. तो कितना खूबसूरत कैटेगराइजेशन है जो हम नहीं समझते. हम सोचते हैं कि मेरे को वही चीजें लेकर आनी है जो मैंने सीखी हैं, पर ये एक लर्निंग स्टेज भी है हमारे लिए, जहाँ पे वी एक्चुअली लर्न अ डिफरेंट कल्चर. एंड साइंस हैज प्रूवन दैट व्हेन वी लर्न डिफरेंट थिंग्स, हमारा ब्रेन का जो न्यूरॉन्स है वो एक्सपैंड होते हैं. सो व्हाई नॉट लेट दिस हैपन टू अस, लेट्स बिकम मोर इंटेलिजेंट विद दिस. So these are the three things which are basically coming into my mind at this point of time. बहुत सारी होंगी जो मैं शायद टिप्स में लास्ट में आप सबके साथ शेयर करूंगी, बट इस क्वेश्चन में मुझे अभी ये तीन ही पॉइंट सामने आ रहे हैं कि आई हैव टू एक्सेप्ट द फैक्ट दैट आई विल गेट प्रमोटेड व्हेन आई गेट मैरिड. सेकेंड थिंग विच आई जस्ट शेयर इज दैट आई हैव टू कम्प्लीटली एक्सेप्ट द कल्चर ऑफ माई इन लॉज, माई हस्बैंड. थर्ड थिंग इज कि my parents have to take that role of a mentor where they keep on guiding me, mentoring me the moment I turn 15. बातों बातों में, ऐसा नहीं कि बिठा के क्लास ही लगा दी है, बातों बातों में, जनरल बातों में कुछ नोटिस कर रहे हैं तो they can share things with me or with the girls or with the boys कि ऐसा होता है, right? So that mentally we are prepared. एकदम से आप साथ रहना शुरू कर रहे हैं, आपकी अलमीरा शेयर हो रही है, आपके शूरैक्स शेयर हो रहे हैं, आपके आपकी वॉशिंग मशीन शेयर हो रही है, सब कुछ शेयर हो रहा है, तो माइंड ही नहीं एक्सेप्ट करता है कई बार. सो ये पेरेंट्स का रोल होगा. सो दीज आर द थ्री थिंग्स. सो मैं थैंक यू फॉर आंसरिंग माय क्वेश्चंस. सो वन मोर थिंग इज कमिंग टू माय माइंड. So, how a married person can gain respect from their relatives? Like, I'm talking specifically for mainly for the girl's point of view, right? So, because she is the one who is coming into a new house where she get to know all the relatives, right? And she has a lot of responsibilities too. So, how to manage those relationships? What should be the do's? What should be the don'ts? Like how we should or the girl should behave to gain respect from relatives. Thank you very much for asking this question. This is the pain area of I think almost all the wives. क्योंकि as a wife सबको लगता है कि मेरे को इतनी इज्जत नहीं मिलती, कितना भी कर लो in laws कभी भी आपको value नहीं करते. I heard someone, one of my friends, who said कि पता है अपना सिर काट के भी रख दोगे ना अपने अपने इन लॉज के आगे, वो तब भी बोलेंगे कि इसका कोई मतलब होगा जो इसने सिर काटा है. दिस इज व्हाट शी सेड. तो मोस्टली ना सबको ऐसा ही लगता है, क्योंकि शायद हम कंडीशन भी ऐसे ही हुए हैं. इतने टीवी सीरियल्स जो चले हैं उस सब में ऐसा ही प्रोजेक्ट किया है इन लॉज को कि वो आपको पसंद नहीं करेंगे, ऐसा नहीं करेंगे, वो आपकी हर बात में कमी निकालेंगे, काइंड ऑफ थिंग्स. तो इसीलिए शायद हमें लगता है कि वी विल बी डिसरिस्पेक्टेड और वी आर डिसरिस्पेक्टेड व्हेन बाय आवर इन लॉज. यू नो व्हेन आई टीच एनएलपी, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग, उसमें उसमें
एक्चुअली में यही बताया जाता है कि द मीनिंग ऑफ द कम्युनिकेशन इज द रिस्पॉन्स यू गेट. तो इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आपको अगर किसी तरीके का बिहेवियर मिल रहा है ना, तो उसकी कम्युनिकेशन आप ही ने उनको दी है. मतलब आपने कुछ ऐसा किया है, मे बी आपकी बॉडी लैंग्वेज ने या आपके बोलने के तरीके ने या आपके बिहेवियर ने कुछ तो ऐसा गया है जहां से आपको ऐसा मिल रहा है, राइट. सो I will only answer this question with this particular understanding only, ki how to gain respect by accepting, by completely accepting your in-laws. क्या होता है ना कि जब एक लड़की शादी करके in-laws के अब एरिया में रह रही है, जो कि ultimately उसका भी घर बन जाता है धीरे धीरे. जैसे now you know I came to your house, but now this is my house. Like जितना मेरा यहाँ पे चलता है, ये करो वो करो ऐसे नहीं करो इधर नहीं जाओ उधर नहीं जाओ, वो किसी और का नहीं चलता अब घर में. बिकॉज आई एम शक्ति, एंड इफ आई एम शक्ति आई विल मेक एवरी वन वर्क अकॉर्डिंग टू दी शक्ति, द एनर्जी दैट आई एम गिविंग. तो ये मेरी एनर्जी है जो मेरे फेवर में भी काम कर सकती है, मेरे अगेंस्ट भी काम कर सकती है. सो टू इन ऑर्डर टू गेन रिस्पेक्ट फ्रॉम द इन लॉज, आई फील की बहुत सारे छोटे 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 इंग्रेडिएंट्स हैं जिनको मैं शायद अपने कॉन्वर्सेशन में लाने की कोशिश करूंगी. द वेरी फर्स्ट थिंग इज कि हमको अपने इन लॉज को, चाची सास, ताई सास, चाचा जी, चाची जी, सास, ससुर, ननद, नंदोई, जितने भी ऐसे रिलेशनशिप्स हैं, वी मस्ट एक्सेप्ट देम. और एक्सेप्ट करने का मतलब है कि ये महसूस करना, मुंह से बोलने से नहीं बात बनेगी, ये महसूस करना है कि ये मेरी सास है, ये मेरे ससुर है, यू नो, मेरा मेरा लाना है उसमें. हाँ, नहीं तो हम क्या कहते हैं कि हम मेरा महसूस नहीं करते. हाँ, ये मेरी सास है, बट हमें मेरा महसूस करना, ये मेरी ननद है. हाँ, हाय प्रीति, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग इन, राइट. ये मेरी चाची सास है, दैट बिलोंगिंगनेस, अटैचमेंट कहना गलत होगा, पर वो जो एक बिलोंगिंगनेस है ना कि ये मेरा परिवार है, दैट इज द फर्स्ट थिंग विच इज रिक्वायर्ड, दैट माय इन-लॉज आर माय फैमिली नाउ एंड आई एम दिस, ये मैं ही हूं, अब मैं इन्हीं की हूं. तो सबसे पहले तो ये महसूस करना है, और जैसे ही हम ये महसूस करना शुरू कर देते हैं कि मैं इन्हीं की हूं, अब यही ये मेरा घर है, ये मेरे लोग हैं, तो ये जो थॉट है ना, ये एक्चुअली में हमारे सारी हॉर्मोन्स और हमारी केमिस्ट्री जो केमिकल जनरेट हो रही है चेंज कर देता है दिमाग के. क्योंकि फिर आप जब मेरे अपने हो गए हो तो मेरे को आपकी हर चीज अच्छी लगेगी. अदरवाइज क्या होता है ना कि हम जनरली कहते हैं इतनी इतनी इतने अपने बारे में बोलते हैं, अरे इन मेरी सास का तो कोई रोल ही काम ही नहीं है, वो तो अपनी बढ़ाई करती रहेंगी. हम ऐसा बोलते हैं, मैंने सुना है ऐसा बोलते हुए लोगों को. हम ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम अपनी सास को अलग समझ रहे हैं, और हम ये समझ रहे हैं कि हम इनका हम हमारे इनसे कोई लेना देना नहीं है, तो अलग है, राइट. तो हमने उस फैमिली को अपनाया नहीं. जैसे ही मैं कहूंगी मेरी सास है, तो उस समय पे वो कितना भी अपना बखान करें, मैं उसमें भी खुश होंगी कि हाँ बिल्कुल, अरे हाँ मम्मी बिल्कुल, व्हाई नॉट. ऐसा आई विल स्टार्ट फीलिंग प्राउड अबाउट व्हाट एवर शी हैज अकम्प्लिश्ड इन हर लाइफ, राइट. तो ये सबसे बड़ी चीज है जो हमें करनी है, कि हमको एक्चुअली में महसूस करना है सबसे पहले कि ये मेरे ही लोग हैं, ये मेरा ही परिवार है, और मैं इन्हीं की हूं. ये सबसे पहली चीज है. सेकेंड थिंग विच इज रिक्वायर्ड इज कि मुझे अपने इन लॉज को एल्डरली रिस्पेक्ट ही देना है. वो मेरे साथ के नहीं है, मैं तो शादी करके अभी आई हूं, राइट. सो व्हेन आई से मैं, तो मैं को एज अ फीमेल, एज अ वाइफ कम्युनिटी जो है वो डिलीवर कर रही हूँ एसेंस को, कि मैं तो अभी आई हूं शादी करके, और अगर शादी के मेरे 15-16 साल निकल भी जाते हैं, तब भी मेरी सास के भी तो शादी के 15-16 साल और आगे बढ़ गए. तो मतलब वो मुझसे हमेशा हमेशा वो मुझसे ओवर एक्सपीरियंस रहेंगे, तो मेरा उनके साथ कोई कंपटीशन नहीं है. प्रॉब्लम यही आती है,
कि हम अपनी सास के साथ, हम अपनी चाची सास के साथ, हम अपने ससुर के साथ या वट एवर जितने भी हमारे इन-लॉज के रिलेशनशिप होते हैं उन सबके साथ हम कंपैरिजन करते हैं. हमें दिखाना होता है कि हमें अच्छा आता है, हमें ज्यादा आता है, हम आपसे अच्छा खाना बना लेते हैं, हम मेरे खाने की सब तारीफ करते हैं, राइट. देयर इज सो मच ऑफ मैं दैट कीप्स ऑन हैपनिंग, राइट. सो क्यों हम ये कर रहे हैं? क्योंकि हम अपने आप को अपनी सास के बराबर का समझ रहे हैं या अपनी चाची सास के बराबर का समझ रहे हैं. वो हम है ही नहीं उनके बराबर. एंड व्हेन आई से हम उनके बराबर नहीं, दिस डजंट मीन कि मैं ये कह रही हूँ कि हम उनसे हमारा ओहदा छोटा है, राइट. पर हम अभी न्यूली हायर्ड पर्सन है. अगर हम कॉर्पोरेट लैंग्वेज में बात करें तो आई एम अ फ्रेशर एंड दे आर दी सुपीरियर्स, टेन्योर्ड है वो, तो उनके टेन्योर का मुझे रिस्पेक्ट करना है. वो मेरे से बड़े हैं उम्र में या एक्सपीरियंस में, तो मेरा कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता उनके साथ. और पता है कंपैरिजन करके ना हम कितनी चीजें हैं जो अपने सास ससुर से सीख नहीं पाते, क्योंकि हम उनको हमेशा जजी आइज से देखते हैं. तो उनकी जो भी चीजें हैं जो सीखने वाली वो हमें सीखने को नहीं मिलती. और फिर जब टाइम निकल जाता है, भगवान ना करे जब वो मतलब उनकी भी एज है अगर बाई चांस एक्सपायर हो जाते हैं, तो देन उसके बाद अगर हमें समझ आए तो हमें लगता है कि कितना कुछ हम सीख सकते थे और हम नहीं सीखे. क्यों? क्योंकि हमें तो अपने आप को सबसे बड़ा बनकर दिखाना था. सो द सेकेंड थिंग इज कि वी हैव टू बिलीव, वी हैव टू फील दैट दे आर एल्डर. और उसको मन में रखते हुए जब हम काम करेंगे तो हम उस तरह से काम करेंगे जैसे हमने कभी अपने मम्मी पापा के सामने काम किया हो. नाउ अब ये बोलते ही थर्ड पॉइंट जो मेरे माइंड में आया है, एंड बिफोर दैट आई वुड लाइक टू वेलकम Supuni and Nitin, thank you very much for joining in. Thank you for gracing this session. It means a lot to us. Third thing is ki jo wives hain unko apne in-laws ki beti banne ki koshish nahi karni chahiye. Unhe bahu banke rehna chahiye. Kyunki ye maine apni life mein bhi dekha. So you know that. You have seen my journey, right? You know my journey. कि मैंने कितने साल, 4-5 साल I guess, ये सोच के टीवी सीरियल में दिखाते हैं ना, अरे तुम बहू नहीं तुम तो बेटी हो. टीवी सीरियल में इतना दिखाते हैं, उस टाइम पर तो देखती भी बहुत थी, अब तो चलो टीवी भी नहीं देखते, बट जब देखा है तो वो कंडीशनिंग तो है ना माइंड में, राइट. सो अब बेटी बनना है. अब बेटी बनने का जैसे ही सोचा कि मेरे सास ससुर मुझे बेटी माने, तो अगर वो मुझे बेटी माने मतलब मैं सबकॉन्शियसली कंपेयर कर रही हूँ अपने आप को अपनी ननद से. फ्रिक्शन तो आएगा ही ना. फिर तो अभी जो ननद को ट्रीटमेंट मिल रहा है वो मुझे मिलना चाहिए. पर क्या जो पावर्स मेरे पास हैं एज अ डॉटर इन लॉ वो मेरी ननद को है? नहीं है, राइट. जैसे मुझे याद है जो आपकी सिस्टर है और मेरी सिस्टर इन लॉ है, अवर लवली संजीवन, उसने मुझे बहुत साल पहले एक बात बोली थी. जब कृष्णा हुआ था, कृष्णा इज अवर नेफ्यू टू ऑल ऑफ यू हु आर लिसनिंग टू अस. तो उसने मुझे, और वो यहाँ पे जब रह रही थी, जब कृष्णा 40 दिन में जो रहना होता है, तो उस टाइम पे उसने मुझे एक बात बोली थी कि भाभी आपको पता है तुलसी को ना मैं पानी नहीं दे सकती, तुलसी को आप ही पानी दे सकते हो, राइट. तो उस समय पे तो मैंने सुन लिया, ठीक है हाँ, मतलब ऐसे बोल दिया, पर वो बात तो माइंड में थी, मतलब सुनी हुई थी, तो दिमाग कभी ना कभी प्रोसेस करता. तो देन आई रियलाइज माय पावर थी कि वो इस घर की बेटी होकर उसके पास इतना भी आप कह लो पावर नहीं है कि वो तुलसी माँ को पानी दे. वो पावर मेरे पास है एज अ बहू ऑफ दिस घर. तो ये पावर मैं क्यों छोड़ू ये सोच के कि मुझे बेटी बनना है? बेटी तो मैं हूं ना ऑलरेडी अपने मम्मी पापा की, राइट. तो मैं उनकी बेटी ठीक हूं, मुझे यहाँ पे बहू बनना है, क्योंकि मेरे को बहू के जो अधिकार मिल रहे हैं वो बहुत पावरफुल है. और क्योंकि मेरा प्रमोशन हुआ है शादी के बाद, आई हैव बिकम फ्रॉम अ डॉटर टू अ बहू और टू अ वाइफ, जहां पे अब मेरे पास इतना पावर है कि मैं फैमिली चला सकती हूँ, राइट. तो वो पावर मैं ऐसे क्यों खोऊं? मुझे प्यार मिल रहा है मेरी मम्मी से, अब मुझे अधिकार से मेरा मतलब प्रॉपर्टी वाला अधिकार नहीं, पर अधिकार से मेरा मतलब जो रिचुअल्स रीति रिवाज निभाने वाले अधिकार हैं, और जो एक बहू का सम्मान जो होता है वो मुझे यहाँ पे मिल रहा है, मैं क्यों खोऊं उसको? सो आई डोंट वांट टू बी द बेटी, आई वांट टू बी द बहू.
और मैंने ये देखा है कि जब से मेरी ये सोच बनी है कि आई वॉन्ट टू बी द बहू, मुझे भर भर के बाल्टी टब टैंकर से भी ज्यादा टच वुड बाय गॉड्स ग्रेस भर भर के प्यार मिला है मेरे हर एक इन लॉ से, राइट? तो आई तो प्राउडली से टू माय मॉम आल्सो कि मैं यहाँ आपके यहाँ तो लाडली हूँ पर कंपेयर मुझे वहां भी नहीं करते. सो दीज आर again the three things. Hi Afshan, Dr. Lakshmi, for joining in, thank you very much for taking out the time for this. So this is another thing ki aap please beti mat baniye apne sasural mein, apne saas sasur ki, aur sasural word se parhez bhi mat kijiye, kyunki aajkal na bahut chal raha hai ki जब माँ बाप के यहाँ होते हैं तो वो घर भी अपना नहीं, क्योंकि वहां पे कहते हो कि आप पराया धन हो. जब आपकी शादी होती है तो वो ससुराल का घर है, पति का घर है, तो आपका तो कोई घर ही नहीं. अरे भाई क्या होता है अपना घर, क्या होता है अपना घर, ले भी लोगे अकेले रह भी लोगे तो क्या कर लोगे, राइट? यही अपना घर है. जब माँ बाप के यहाँ रह रहे हो तो अपने घर के हिसाब से आप सोचो, आप मालकी नहीं हो एक तरह से, वो घर भी अपना, जाते हो वहां पे ठाट से रहते हो और ये तो एक्चुअली मैं भाई आके कर रहे हो, सब कुछ देख रहे हो, घर साफ है नहीं है, क्या लाना है क्या नहीं लाना, कितना पावर है इसमें, राइट? तो हमें बेटी नहीं बनना है शादी के बाद अपने ससुराल में, हमें बहू ही बनना है, हमें वही इज्जत चाहिए बहू की. और तभी हमें इज्जत नहीं मिल रही, अगर कोई कह रहा है कि उनको इज्जत नहीं मिल रही तो इसीलिए नहीं मिल रही है क्योंकि वो ढूंढ रहे हैं बेटी का प्यार. उनको बेटी का प्यार नहीं चाहिए, उसके लिए उनके माँ बाप हैं, उनको चाहिए बहू का सम्मान. तो दिस इज व्हाट आई वुड लाइक टू से. आई होप आई वाज एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन. एंड टू ऑल द ऑडियंस, आई फील कि मैं एंटी फेमिनिस्ट साउंड नहीं कर रही हूँ, बिकॉज आई एम एक्चुअली नॉट एट ऑल एंटी फेमिनिस्ट. आई एम वेरी प्रो फेमिनिस्ट एंड फॉर मी फेमिनिज्म इज ऑल अबाउट शक्ति दैट आई हैव इन मी, राइट? सो आई जस्ट रिकॉग्नाइज इट. हाँ, मेरे भी बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स आते हैं जहां पे मैं बहुत लोअर कॉन्फिडेंस फील करती हूँ, डिप्रेस हो जाती हूँ, यू नो दैट सुमित, राइट? बट देन वो शक्ति वापस उठ जाती है बिकॉज अंडरस्टैंडिंग क्लियर है. थैंक यू फॉर शेयरिंग दिस वंडरफुल पर्सपेक्टिव. सो इट ब्रिंग्स अ लॉट ऑफ एनलाइटमेंट एंड द काइंड ऑफ अ बिहेवियर वुमेन शुड पोजेस व्हेन गोइंग इनटू अ न्यू फैमिली. Right. So with this, I have noted down another question. This is from the husband's perspective, primarily from the husband's perspective. Okay. So in generally, we have noticed that wife tends to share the emotions with husband with open heart, right? So is there any psychology behind it? Because men generally do not share their emotions or whatever going in their mind, right? So what has happened in the office, so men doesn't share that much, but women do share what has happened, what didn't happen, what they like, what they don't. So what is the psychology behind this? And most important, how should the husband respond when wife is sharing something? Okay, that's a brilliant question. Thank you, Sumit, for asking it. और मुझे ध्यान है कि हमने इस पे कितना डिस्कशन किया है अपनी ही लाइफ की एग्जाम्पल्स को लेकर. सो दैट्स वेरी थॉटफुल ऑफ यू टू ब्रिंग अप दिस क्वेश्चन, बिकॉज मुझे पूरा यकीन है कि हम वाइफ्स एंड आप हस्बैंड्स, हम वाइफ्स और आप हस्बैंड्स इस चैलेंज में बहुत ज्यादा रहते हैं कि मेरी सुनते नहीं या मेरे को ढंग से आंसर नहीं करते. ये वाइफ्स जनरली कहती हैं और हस्बैंड्स को रहता है कि मुझे बताना ही नहीं है, मैं क्या करूंगा बता के, राइट? तो ऐसा रहता है, तो वहां पे अगेन से ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स आ जाती है. सो आई वुड लाइक टू, सबसे पहले व्हाट आई वुड लाइक टू से इज कि विद यू नो इन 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 आवर कल्चर जो बहू है उसको लक्ष्मी का रूप मानते हैं, राइट? एंड वी हैव डॉक्टर लक्ष्मी आल्सो विद अस, राइट? डॉक्टर लक्ष्मी, आई एम श्योर यू विल रिलेट टू इट बिकॉज योर नेम इज साक्षात लक्ष्मी. सो हमारे कल्चर में बहू को लक्ष्मी का रूप माना जाता है. और लक्ष्मी का एक और नाम है, लक्ष्मी की एक क्वालिटी होती है कि वो चंचल होती है ना.
माँ लक्ष्मी चंचल होती है, तो वो चंचलता, हाँ तो वो चंचलता भी होती है फीमेल्स में बाय डिफॉल्ट, मतलब एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर ऐसा हम नहीं कह सकते, पर मेजरली आप देखोगे कि जो लेडीज हैं फीमेल्स हैं वो चर्पी हैं, वो बबली हैं, रौनक लगा के रखती हैं। हाँ नो डाउट उनपे बहुत जोक्स बन जाते हैं कि कौन से महीने में लेडीज सबसे कम बात करती हैं, और उसका आंसर होता है फेब्रुअरी, क्योंकि फेब्रुअरी में तो दिन ही कम होते हैं, ऐसा यू नो जोक्स बन जाते हैं। बट द पॉइंट इज दैट कि एक्चुअली में फीमेल्स आर वेरी चर्पी बबली, दे आर जनरली वेरी होपफुल। आप देखेंगे कि जो फीमेल्स हैं वो मेन से ज्यादा होपफुल होती हैं, उन उनमें मेन से ज्यादा बिकॉज दे आर शक्ति ना, दे आर ऑल्सो नोन एज शक्ति, तो वो मेन से ज्यादा शक्ति रखती हैं किसी भी सिचुएशन में उसको ठीक करने के लिए। तो ये तो उनकी ये बेसिक क्वालिटी होती है। सो नाउ बिकॉज दे आर वेरी चर्पी एंड बबली, सो इट कम्स बाय डिफॉल्ट इन देम कि वो दे वॉन्ट टू शेयर इट। नाउ अब जब मैंने ये शेयर बोला ना, तो आई फील दैट समवेयर यू नो गॉडेस सरस्वती हैज ब्लेस्ड मी टू गिव दिस अंडरस्टैंडिंग, शेयर दिस अंडरस्टैंडिंग ऑल्सो। शेयरिंग इन इटसेल्फ मीन्स देना, टू गिव, राइट? सो व्हेन शेयरिंग मीन्स टू गिव और टू डिस्ट्रीब्यूट, तो फीमेल्स आर नर्चरर्स ऑल्सो। फीमेल ही है जो लाइफ को बर्थ देती है, फीमेल ही है जो उस जिस लाइफ को बर्थ दिया उसको नर्चर भी करती है, और फीमेल का ही जनरली, ठीक है मेन मेल्स को भी खाना बनाना आना चाहिए, पर जनरली माना जाता है कि फीमेल खाना, इस पे भी बहुत डिबेट होता है कि हम ही क्यों खाना बनाए काइंड ऑफ, बट द पॉइंट इज दैट कि फीमेल को अन्नपूर्णा भी कहा जाता है, मतलब अन्न की पूर्ति करती है फीमेल। तो मतलब अगेन शक्ति पे बात आ गई कि शक्ति भी उनके पास है, कि वो देने में इतनी ज्यादा पावर है उनके पास कि दे कैन गिव, और देता कौन है जिसके पास होता है, राइट? सो दैट इज द रीजन दे लव टू शेयर, एंड बिकॉज दे लव टू शेयर दे आर बिल्ट मेड मैन्युफैक्चर्ड लाइक दिस बाय द यूनिवर्स, दैट इज द रीजन वट एवर इज देयर विद देम दे आर वेरी ट्रांसपेरेंट, जनरली दे आर क्वाइट ट्रांसपेरेंट विद देयर स्पाउस, विद देयर हस्बेंड्स, दे आर वेरी ट्रांसपेरेंट इन शेयरिंग देयर, एक्सप्रेसिंग देयर इमोशंस, तो इस वजह से वो शेयर करती हैं। पर एक पॉइंट और भी है, क्योंकि फीमेल जो है लक्ष्मी की तरह चंचल है, एंड वो शक्ति की शक्ति भी है, शक्ति ही है ना, तो फीमेल के पास सारे रास्ते हैं अपने आप को उस प्रॉब्लम से निकालने के। तो जब वो शेयर कर रही है ना, वो सिर्फ शेयर कर रही है, वो सोल्यूशन नहीं मांग रही, उसको चाहिए भी नहीं होता। इफ यू एंड आई नो दिस स्माइल इज कमिंग बिकॉज आपने मेरे साथ ही ये बहुत नोटिस किया है कि मैं जब आपके साथ चीजें शेयर करती हूँ, आपके साथ अपनी परेशानी शेयर करती हूँ, तो आप एकदम से सोल्यूशन देते हो मुझे। आप कहते हो परेशानी छोड़ो ये कर लो, मुझे मेरे को वो चाहिए ही नहीं, मेरे को पता है मुझे क्या करना है, मेरे को पता है कि कैसे मेरे को इस चीज से निकलना है, पर मुझे ये सिचुएशन बतानी है आपको, मुझे बताना है मेरे अंदर क्या इमोशंस आ रहे हैं इस सिचुएशन की वजह से, और मैं चाहती हूँ कि आप सुनो उन इमोशंस को, और आप बस समझ लो, आप बोलो हाँ ऐसा ही होता है, अरे हाँ प्रॉब्लम ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही लगता है, और मुझे सोल्यूशन नहीं चाहिए। 90% ऑफ केसेस में, मैं तो 100% कहना चाहूंगी पर बेनिफिट ऑफ डाउट दे देते हैं, 90% ऑफ केसेस में मुझे सोल्यूशन नहीं चाहिए होता, मुझे बस इतना चाहिए होता कि आप सुन लो, आप और आप सुनकर मुझे रिजेक्ट मत करो, डोंट से कि ऐसे नहीं सोचना, ऐसे नहीं करना, अरे क्यों सोच रहे हो ऐसे, अरे पॉजिटिव सोचो, मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे है कि आप बस ये बोलो कि हाँ पता है बिल्कुल प्रॉब्लम ऐसी सिचुएशन में ना यही लगता है, बस मेरा काम हो गया, तो मैं धीरे धीरे कूल डाउन होना शुरू हो जाती हूँ, राइट? सो फीमेल्स को यही चाहिए होता है। हाई जिग्नेश, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग इन, अ वेरी वार्म वेलकम। सो फीमेल्स शेयर क्योंकि उनके स्वभाव में है, एंड दे नीड द सोल्यूशन मेनी टाइम्स, मेजोरिटी ऑफ टाइम्स दे डोंट वॉन्ट सोल्यूशन, दे जस्ट वॉन्ट दैट यू हियर एंड यू अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड एज इन कि आप बोल दो कि हाँ ऐसा लगता है, राइट? पर जो मेल्स हैं वो शेयर इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि मेल्स आर, जो मेल है उसको उसको वो सोल्यूशन ओरिएंटेड रहते हैं मेजोरिटी ऑफ टाइम्स, राइट? तो अब जब उनकी लाइफ में कोई परेशानी है और वो अगर फीमेल से, अपनी वाइफ से, फीमेल से शेयर करेंगे, तो फीमेल इमोशन को कैप्चर करके इमोशन में बात करेंगी,
मेजरली, क्योंकि हम ऐसे प्रोग्राम्ड है ना, तो हम अपनी प्रोग्रामिंग के अकॉर्डिंग दूसरे को ट्रीट करते हैं। पर मेल को तो वो चाहिए ही नहीं, क्योंकि वो और ज्यादा अंदर रट में चला जाएगा। तो वो अपने अंदर ही रहकर अपना सोल्यूशन ढूंढ लेते हैं और वो सोल्यूशन को इम्प्लीमेंट भी कर लेते हैं। दैट्स द ओनली रीजन। सो द आंसर टू योर क्वेश्चन विच यू आस्क कि मेल को क्या करना चाहिए जब फीमेल शेयरिंग कर रही है, तो मेल को बस जॉब करते हो विच यू डू राइट, कि आप सुनते हो, आप मुझे बोलने देते हो राइट, और फिर उसके बाद आप मुझे ये भी बोलते हो कि हाँ ऐसा तो लगता ही है, बिल्कुल ऐसा ही फील होता है, ये लोग ऐसा ही करते हैं, अरे लोग ऐसे ही करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। आप बस एक्नॉलेज करते चले जाते हो और मेरा काम हो जाता है, आपका भी काम हो जाता है, क्योंकि आपका दिन खराब नहीं होता। तो बहुत मेरे को जो आते हैं क्वेश्चन सुनने। Yes, so thank you for clarifying this. So I think that's all from the my end. So I have updated my guide. So over to Thank you. you. So please do share some tips and tricks for happily married life. नहीं, मैं मुझे लगता है मुझसे ज्यादा तो आपसे लोगों को टिप्स पूछने चाहिए, पर अब ये जिम्मेदारी आपने मुझको दे दी, तो आपके बिहाफ पे भी मैं ही बोल दूंगी। जो मैंने आपसे सीखा है आपके बिहेवियर से और आपकी सोच से, वो भी मैं ही शेयर कर देती हूँ विद योर परमिशन, एंड आई नो परमिशन इज देयर। हाँ ठीक है। सो बिफोर आई शेयर सम टिप्स दैट विल हेल्प अस, दैट विल हेल्प ऑल दी कपल्स टू लिव अ हैप्पी मैरिड लाइफ, अगर आप में से जितने लोग भी हमें अभी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो प्लीज फील फ्री टू आस्क। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग रितु, सो हैप्पी टू सी यू हेयर। सो कोई भी क्वेश्चन है आपका स्पाउस से रिलेटेड, अपने हस्बैंड या अपनी वाइफ के से के चैलेंजेस, जो आपके रिलेशनशिप के चैलेंजेस है उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन है, तो प्लीज फील फ्री टू आस्क। आई वुड लव टू आंसर देम। आई विल बी वेरी हैप्पी टू ट्राई टू आंसर देम। एंड इन केस इफ समवन इज टाइपिंग, सो आई विल डेफिनेटली पिक योर क्वेश्चन। तब तक अलाउ मी टू शेयर द टिप्स। मैंने कुछ टिप्स लिखे हैं, 7 टिप्स लिखे हैं, क्योंकि सूरज की 7 किरणें होती हैं, 7 सुर होते हैं, 7 समुंदर होते हैं, जिनको पार करके हमें, एक सॉन्ग है जो कि 7 समुंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई काइंड ऑफ, तो वो पार करके ही हम अपनी लाइफ में जो एक विजन है उसको अकम्प्लिश करते हैं। सो दैट्स द रीजन आई हैव नोटेड डाउन 7 टिप्स फॉर ऑल ऑफ यू। आई वुड रिक्वेस्ट ईच वन ऑफ यू टू प्लीज पिक योर पेन एंड पेपर एंड स्टार्ट राइटिंग देम डाउन। डोंट थिंक कि अरे ये तो रिकॉर्डेड सेशन है, इंस्टाग्राम पे भी अपलोड हो जाएगा, यूट्यूब पे भी अपलोड हो जाएगा, वहां से देख लेंगे। आप अपने हाथ से जो लिखेंगे ना, आई एम टेलिंग यू, आज आप जो भी अपने हाथ से लिख रहे हैं वो एक्चुअली में आपके माइंड में फिक्स हो जाएगा, एंड वो एक्चुअली में आप इम्प्लीमेंट भी करेंगे। मुनीष, दैट्स अ वंडरफुल क्वेश्चन। व्हाट इज द बेस्ट वे टू कूल डाउन एन एंग्री वाइफ? चलो मैं वाइफ की तरह सोच के देखती हूँ एक बारी। सो आई फील टू कूल डाउन, अब ये तो डिपेंड करेगा मुनीष, दैट्स अ वेरी पावरफुल क्वेश्चन, थैंक यू फॉर आस्किंग दिस, आई रियली वैल्यू दिस क्वेश्चन। वाइफ एंग्री क्यों है, ये सिचुएशन पे ही डिपेंड करेगा, और हर सिचुएशन में कुछ डिफरेंट होगा जो शायद हमें करना हो किसी फीमेल वाइफ को बेसिकली कूल डाउन करने के लिए। हर सिचुएशन का अलग होगा, पर अगर मैं इसको जनरलाइज करूं, जनरल आंसर दूं अगर मैं, तो मुझे ऐसा लगता है सब 2 चीजें हैं जिसका हमें ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज है कल्चर क्या है, आपको और आपकी वाइफ के बीच में क्या कल्चर फॉर्म हुआ है, डू यू बोथ रिस्पेक्ट ईच अदर, एंड व्हेन आई से रिस्पेक्ट आई ऑल्सो मीन टू से कि जब भी आप एक दूसरे से बात करते हैं तो क्या आप रिस्पेक्टफुली बात करते हैं नॉर्मल सेंस में भी राइट। अगर आप किसी के साथ हैं, लेट्स से आप और आपकी वाइफ या हस्बैंड एंड वाइफ किसी फैमिली गेट गेट टुगेदर में हैं या किसी फ्रेंड्स के साथ हैं, तो ऐसा तो नहीं कि जो हस्बैंड है वो वाइफ की लेग पुलिंग कर रहा है अपने रिलेटिव्स के सामने या फ्रेंड्स के सामने, क्योंकि आप तो बड़े, मतलब हस्बैंड तो बहुत इजीली ये बोल के निकल जाएंगे कि मैं तो मजाक कर रहा था, पर वो सामने वाला जो वाइफ है वो मजाक में लेगी नहीं, वो उस समय पे शायद कुछ बोल नहीं पाएगी, पर उसके मन में वो बात रहेगी,
उसको एक इनसिक्योरिटी रहेगी अपने हस्बैंड के साथ कि ये कहीं पे भी ना कुछ भी बोल देंगे मुझे लेकर, और वो इनसिक्योरिटी मैनिफेस्ट होगी छोटी छोटी बातों में, इरिटेट, फ्रस्ट्रेट और गुस्सा होने में. सो जो मैं आपको बता रही हूँ मुनीष, ये एक्चुअली मैंने वन ऑफ द टिप भी रखा है, इसको मैं बाद में भी एक्सप्लेन करूंगी, पर अभी के लिए एक तो आप हमें एक बहुत ही रिस्पेक्टफुल कल्चर, फ्रेंडली कल्चर नहीं, रिमेम्बर प्यार दोस्ती है इसको हटा दो प्लीज. हाँ, प्यार दोस्ती वोस्ती कुछ नहीं होता. तो आप एक हमें एक रिस्पेक्टफुल कल्चर बनाना है, उसको निभाना है, रिस्पेक्टफुल रहना है, हमें लड़ाई में भी रिस्पेक्टफुल रहना है. अगर लेट्स से फॉर एग्जांपल मैं और सुमित हैं, तो हम एक दूसरे को आप करके ही बात करते हैं शुरू से, मतलब जब हम जब हमारी कोर्टशिप पीरियड भी था उस समय पे भी हम आप करके बात करते थे, और शादी के बाद भी हम आप करके बात करते हैं. तो हम वैसे भी आप करके बात करते हैं, और जब हमारी लड़ाई होती है हम तब भी आप करके आर्ग्यू करते रहते हैं, राइट. सो मतलब कि जो एक डेकोरम है वो हमारे लड़ाई में भी मेंटेन रहता है. तो अगर आपका भी ऐसा कुछ है ना कि आप जब नॉर्मल सिचुएशन में है तो जिस तरह से आप बात करते हैं, जैसे आप उनको एड्रेस करते हैं, तो वही एड्रेसिंग आपका लड़ाई में भी रहना चाहिए. अगर आप करके बात करते हो तो लड़ाई में तू नहीं बोली है, ठीक है, क्योंकि वो बहुत चुप जाता है. सेकेंड थिंग इज अप्रिसिएशन ऑलवेज वर्क्स, रिकग्निशन एंड अप्रिसिएशन. तो मैं चाहती हूँ कि, और ये सुमित बहुत बेहतरीन तरीके से इसको डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं, यू नो देयर इज, हम एक ऐसा कल्चर बना ले अगर कि जहाँ पे हमारी वाइफ जो भी कर रही है ना, बड़ी बड़ी चीजें, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से उन्होंने कुछ स्पेशल बनाया है, तो क्यों ना हम उसकी तारीफ कर दे कि अरे ये तुमसे अच्छा तो कोई बना नहीं सकता, ठीक है. अब तो बहुत लोग हैं जो उनसे अच्छा बना सकते होंगे, पर उनके लिए तो आप ही दुनिया हो, और आपने अगर ऐसी बात बोल दी है तो बस उन्होंने तो पूरे चारों तीरथ घूम लिए काइंड ऑफ, राइट. तो ये कल्चर है, आई एम नॉट सेइंग कि खाने की ही तारीफ करनी, आप किसी भी चीज की आप अप्रिसिएशन कर सकते हैं, रिकग्निशन कर सकते हैं, इसे आप कल्चर बना लीजिए. एंड दिस इज हाउ यू कैन कूल डाउन एन एंग्री वाइफ, राइट. सो आई होप आई वाज एबल टू आंसर योर क्वेश्चन जनरल वे में, क्योंकि मुझे एग्जैक्ट सिचुएशन नहीं पता है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग चीजें डिपेंड करती हैं, पर जनरल वे में तो एक कल्चर फॉर्म करना है रिस्पेक्ट का और रिकग्निशन का, जिसमें आप उन्हें रिकग्नाइज कर रहे हैं, जिसमें आप उनको हमेशा प्रेज करते हैं जब भी आप और लोगों के साथ हैं. सो इफ शी इज योर वाइफ शी डिजर्व्स ऑल द प्रेज, आपकी पसंद है, आपकी वाइफ है, तो ऐसे कैसे कि आपकी वाइफ में कोई कमी हो. दिस काइंड ऑफ थॉट अगर एज अ हस्बैंड आप रखेंगे तो फिर आप कभी भी आपकी वाइफ जो है, मुझे ऐसे लगता है कि गुस्सा तो चलो होते रहते हैं, बट ऐसा नहीं है कि वॉल्केनो ही बन जाएंगी. ओ माय प्लेजर मुनीष, आई एम सो हैप्पी दैट आई वाज एबल टू गिव सम एक्सप्लेनेशन टू इट. एंड दीपेंद्र, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग इन, थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द सेशन. इन केस इफ एनीवन एल्स आल्सो हैव एनी क्वेश्चंस, सो प्लीज फील फ्री टू आस्क. And while you may be writing the question, allow me to share few tips with you. So, जैसे मैं कह रही थी कि हमारे मैंने सात tips, seven tips आप लोगों के लिए लिखे हैं. सबसे पहला तो ये कि जो अभी मैंने बात किया मुनीष जी के पावरफुल क्वेश्चन के ऊपर, कि लर्न एंड प्रैक्टिस रिस्पेक्टफुल कॉन्वर्सेशन, ये सीखना है, ठीक है. मुझे नहीं पता कैसे सीखना है, नहीं समझ आ रहा तो मेरे कोर्स को ज्वाइन कर लो, मैं एलोक्वेंस के ऊपर बहुत मेरे कोर्सेज चलते रहते हैं. पर अगर आपको कोर्स नहीं करना, आपको किसी और से नहीं सीखना, तो आप बस मूवी देख रहे हो तो मूवी में देख के आप खुद उस चीज को अडॉप्ट कीजिए कि कौन सी वाली बोली हुई बात अच्छी लगी है, कौन सा स्टेटमेंट बोला हुआ अच्छा लगता है, किस स्टेटमेंट से दूसरे को खुशी मिलती है, फिर आप ये खुद सोचिए. यू ऑल हैव टू लर्न एंड प्रैक्टिस अ रिस्पेक्टफुल कॉन्वर्सेशन, और ये रिस्पेक्टफुल कॉन्वर्सेशन आपकी लाइफ में चलनी चाहिए आपके हस्बैंड और वाइफ के बीच में. सेकेंड इज रिस्पेक्ट योर रोल एज अ स्पाउस, आप अपने आप को कम नहीं समझिए. आपकी शादी हुई है, अब आप हस्बैंड बन गए हैं, ठीक है, मतलब आप एक लड़के से आप हस्बैंड बन गए, कितना बड़ा रोल है ये. सिमिलरली आपकी शादी हुई और आप एक लड़की से वाइफ बन गई हैं, कितना बड़ा रोल है ये, ह्यूज रोल, ह्यूज प्रमोशन. मतलब सीधा ऐसा लग रहा है कि कोई एक इंसान था जो 20, 22, 25 साल तक कॉल्स ही ले रहा था, कॉल टेकिंग एग्जीक्यूटिव था,
और 25 साल के बाद एकदम से ही उसको साइट डायरेक्टर बना दिया है। ये इस तरीके का प्रमोशन है, तो आपने इसको छोटा मोटा नहीं समझना है, राइट? सो रिस्पेक्ट योर रोल एज अ स्पाउस। अगर आप हस्बैंड हैं तो रिस्पेक्ट योर सेल्फ एज अ हस्बैंड, क्योंकि जब तक आप खुद को एज अ हस्बैंड, जो आपका रोल है, उसमें गर्व महसूस नहीं करेंगे, आप अपनी वाइफ को रिस्पेक्ट नहीं दे पाएंगे, आप उसको ट्रीट ही नहीं कर पाएंगे रिस्पेक्टफुली। सिमिलरली फॉर वाइफ्स, एज अ वाइफ यू हैव टू रिस्पेक्ट योर रोल, और जब तक आप प्राउड फील नहीं करेंगे कि आई एम वाइफ ऑफ दिस पर्सन, तब तक आप उस पर्सन जिसकी आप वाइफ है, आप उसको रिस्पेक्टफुली ट्रीट ही नहीं कर सकते, राइट? सो दिस इज द सेकेंड टिप। थर्ड टिप इज मेंटेन ट्रांसपेरेंसी विद योर पार्टनर, राइट? और ये हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए है कि लाइफ में झूठ नहीं होना चाहिए। आई स्टिल रिमेम्बर, सुमित, विद योर परमिशन आई वुड लाइक टू शेयर कि आई रिमेम्बर जब हम कोर्टशिप पीरियड में थे और जब आपने एक कमिटमेंट की बात की थी, राइट? तो मुझे आज भी याद है, वी वर सिटिंग ऑन एट सुखना लेक, और वहां पे आपने ये बोला था कि ठीक है, अब से हम एक कमिटेड रिलेशनशिप में जा रहे हैं, तो हमको एक चीज ध्यान रखनी है। सिर्फ एक ही चीज बोली थी आपने, और वो ये बोला था कि हम कुछ हो जाए दूसरे से झूठ नहीं बोलेंगे, और ये बहुत ही ज्यादा इम्पैक्टफुल एंड इन्फ्लुएंशियल बात थी मेरे लिए सुमित, क्योंकि क्योंकि यू नो, मैंने जितने भी बॉयज देखे थे तब तक, और जितने भी मेरे फ्रेंड्स के फ्रेंड्स थे जो मैंने सुने थे, उनके जो मैंने कहानियां सुनी थी, उसमें मुझे यही दिखता था कि बहुत फ्लर्टी होते हैं बॉयज, उनको ना झूठ बोलना होता है, वो सच नहीं बोलते हैं, वो बातों को घुमाते हैं। बट देयर केम अ बॉय, सुमित गुप्ता, हु इज टेलिंग मी ऑन द डे ऑफ यू नो गेटिंग कमिटेड इन टू अ रिलेशनशिप कि भाई अब रिलेशनशिप में जा रहे हैं तो याद रखना, झूठ नहीं बोलेंगे हम, चाहे कुछ हो जाए हम सच बता देंगे। तो यही रखना है हम सबको, आप सबको भी, आप चाहे हस्बैंड हैं या आप वाइफ हैं, जो भी है, प्लीज स्टे ट्रांसपेरेंट विद योर पार्टनर, क्योंकि आपके पार्टनर के अलावा कोई आपका साथ नहीं देने वाला, ये मैं आपको लिख कर दे सकती हूँ। आपके पेरेंट्स भी नहीं, आपके इन-लॉज भी नहीं। आपके पेरेंट्स इन-लॉज तब तक आपका साथ देंगे जब तक आपके स्पाउस का, आपके हस्बैंड या वाइफ का साथ आपके साथ पक्का है, ठीक है? और मैं एक्सट्रीम सिचुएशंस की बात नहीं कर रही जहाँ पे डिवोर्स होने वाला है, या जहाँ पे कोई ड्रग एडिक्ट है, या कोई वाइफ है जो इनफिडेलिटी कर रही है, मैं उन चीजों पे नहीं जा रही हूँ। मैं एक नॉर्मल रिलेशनशिप पे जा रही हूँ, जो जैसा हम लोगों का है, जहाँ पे यू नो टफ सिचुएशंस आती हैं, बहुत टफ सिचुएशंस भी आती हैं, बट ऐसा कुछ एक्सट्रीम क्रिमिनल केस नहीं हो रहा है, राइट? सो प्लीज एंश्योर मेंटेन ट्रांसपेरेंसी, डोंट लाई विद योर पार्टनर, और उनको बता के आप सब करिए। बता के करिए का मतलब ये नहीं कि आप पूछ रहे हैं उनसे। हाँ, ये आजकल ये भी बहुत चल रहा है कि हु इज माई हस्बैंड टू गिव मी द परमिशन। भाई, हस्बैंड को कोई जरूरत नहीं है परमिशन देने की, ये तो हम हैं जो मान दे रहे हैं अपने हस्बैंड को उनसे पूछ कर, राइट? सिमिलर वाइफ को कोई जरूरत नहीं है आपको परमिशन देने की, ये तो आपका कैरेक्टर है जो आप अपनी वाइफ को मान दे रहे हो उसको कुछ बताकर या उससे कुछ पूछ कर कि क्या मैं ये कर लूं, क्या मैं अपने फ्रेंड के साथ आउटिंग पे चला जाऊं। ये आप अपनी वाइफ को मान दे रहे हैं, और जितना आप अपनी वाइफ को मान देंगे, क्योंकि वो लक्ष्मी है घर की, तो वो एक्चुअली में आपका लाइफ सुखी कर देगी, एंड इट इज वाइस वर्स ऑल्सो। जितना आप अपने हस्बैंड को मान देंगे एज अ वाइफ, उतना ही आपकी इज्जत, आपका ओहदा, सब कुछ बढ़ता चला जाएगा उस घर में, राइट? सो इट बोथ वेज। देन द फोर्थ थिंग इज कि हर रिलेशनशिप में डाउनफॉल्स आते हैं, तो आपके रिलेशनशिप में भी ऐसी चीजें आएंगी जहां पे लगेगा कि अब टूटा रिश्ता, कि अब टूटा रिश्ता काइंड ऑफ सिचुएशंस आपको महसूस होंगी, चाहे वो बात बड़ी ना हो, पर आप खुद ही सोचोगे, आपका माइंड खुद ही सोच लेगा, क्योंकि हमने बहुत मूवीज देखी हैं, हमने बहुत सीरियल देखे हुए हैं, हमारे बहुत सारे लोग हैं आजकल फेसबुक पे डालते रहते, तो हमारी कंडीशनिंग हो चुकी है। तो अब जरा सी भी बात होगी तो हमें लगेगा मेरी तो निभ नहीं सकती, अब तो मुझे लगता है रिश्ता ही खत्म हो जाएगा। तो ये लोज आते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि इसका ढिंढोरा हमें पीट देना है कि पता है मेरे साथ ऐसा होता है, पता है मेरे हस्बैंड तो मुझे समझते नहीं, पता है मेरी वाइफ तो मेरी परवाह ही नहीं करती। ये किसी को बता के कोई फायदा नहीं है। ऑलवेज रिमेम्बर, ये एक रूल है, एक ये एक पर्टिकुलर रूल है जो मैं फॉलो करती हूँ, और मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी कि मैं किसी के साथ हमारे रिलेशनशिप का डाउनफॉल शेयर नहीं करती हूँ, चाहे कुछ हो जाए। क्यों? क्योंकि मुझे लगता है वो मेरी बेइज्जती है। तो
ये मैं आप लोगों को भी बोलना चाहूंगी कि जिस पल आप अपनी वाइफ का कोई कमी या अपने वाइफ की कोई बुराई अपने फ्रेंड्स को या अपने रिलेटिव्स को बताते हैं, और जिस समय आप अपने हस्बैंड की कोई कमी और कोई जो गल कोई कमी या फिर कोई बुराई अपने रिलेटिव्स को या फ्रेंड्स को बताते हैं, उस पल ही आपकी बेइज्जती हो जाती है. डोंट लेट योर सेल्फ इंसल्ट यू. हम अपनी रिस्पेक्ट तो बना के रखे ना, तो हमको नहीं बताना, राइट? एंड प्लीज डोंट गेट इन टू दैट ट्रैक कि अगर बताएंगे नहीं तो फिर प्रेशर कैसे रिलीज होगा, अगर बताएंगे नहीं किसी को तो घुट घुट के मर जाएंगे. तो अगर आपको लग रहा है इतनी घुटन है तो मेडिटेशन कर लीजिए, राइट? मेडिटेट करो, आपका माइंड क्लियर हो जाएगा. ऐसा कुछ नहीं है घुट घुट के मरने वाला होता है, पर्सपेक्टिव का फर्क होता है. जैसे ही आपको 3-4 पर्सपेक्टिव समझ में आते हैं, आप एकदम से कूल डाउन भी हो जाते हैं. ये मैं आपको किताबी बातों से बोलकर नहीं बता रही हूँ, ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ क्योंकि मैं यही करती हूँ, राइट? सो बहुत बार भी ऐसे मोमेंट्स आते हैं लाइफ में जहां पे लगता है कि अब तो बस ये रिश्ता ही बेकार है, पर उस समय पे मेडिटेट. किसी और को बता के कोई फायदा नहीं है, मुझे मेरी मम्मी को बता के कोई फायदा नहीं है, मुझे मेरी बहन को बता के कोई फायदा नहीं है, मुझे अपने अंदर ही उस चीज को पहले अपने अंदर रिजोल्व करना है, उसके बाद मैं फिर सुमित के साथ रिजोल्व कर लेती हूँ, वो रिजोल्व हो भी जाता है, राइट? तो दिस इज दी अनदर डे. देन द फिफ्थ पॉइंट इज जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बोला था कि ऑलवेज अप्रिशिएट एंड प्रेज योर स्पाउस इन फ्रंट ऑफ अदर्स. तो मैंने ना बहुत देखा, ये वाइफ्स भी करती हैं काफी. चलो हस्बैंड्स तो अपने फ्रेंड्स के साथ ये वैसे कर लेते हैं कि ये तो ऐसा करती है, अरे इसने तो मेरा जीना मुश्किल किया हुआ है, मजाक मजाक में बोलते हैं, पर ये मजाक पसंद नहीं आता. मैं सच बताऊं तो मैं एक वाइफ के पर्सपेक्टिव से बोल रही हूँ, मेरा मान नहीं बढ़ता जब मेरे हस्बैंड, अगर मेरे हस्बैंड ऐसा बोले तो. वैसे आई एम ग्रेटफुल कि सुमित ने कभी ऐसा नहीं किया, पर अगर कोई ऐसा करे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा. सिमिलरली आपकी वाइफ को भी नहीं अच्छा लगेगा. आप मजाक में बोल रहे हो कि अरे बीवी बीवी तो भाई ऐसा, तो उसका मान नहीं बढ़ रहा तो फिर ये आप नहीं बोलिए. सिमिलरली मैंने देखा है जो फीमेल्स हैं वो क्या करते हैं, एज अ फीमेल की अगर एकदम से ना अपने रिलेटिव का, अपने रिलेटिव से मेरा मतलब है लेट्स से कि आपकी सिस्टर इन लॉ या आपकी देवरानी जेठानी घर पे आई हुई है और वो ऐसे मजाक मजाक में बात करे, तो मैं इस एग्जांपल को हमारे एग्जांपल अपने और सुमित के नाम से मैं इसको शेयर करना चाहूंगी कि लेट्स से कि हमारे घर में मेरी जेठानी आई है और वो कह रही है कि अरे प्रवीण सुमित तो ना पहले इतना गुस्से वाला था, सुमित पहले इतना गुस्से वाला था सच्ची में, मतलब चीजें ऐसे फेंक देता था. अब उस समय पे एज अ वाइफ, रिमेंबर मैंने आपको सेकंड रूल बताया था कि रिस्पेक्ट योर रोल एज अ स्पाउस. तो उस समय पे मैं वाइफ हूं ना सुमित की, तो अगर कोई मेरे सामने कोई भी बोल रहा है, चाहे वो मेरे ससुर ही क्यों ना हो, चाहे सुमित के पापा या मम्मी ही क्यों ना हो, सुमित की बहन ही क्यों ना हो, अगर कोई सुमित के लिए बोल रहे हैं कि तुम्हें पता है सुमित पहले बहुत गुस्से वाला था, चीजें तोड़ देता था, लेट्स टेक एन एग्जांपल, जबकि उन्होंने ऐसा किया नहीं, बट लेट्स से दिस, तो मुझे उनकी हाँ में हाँ नहीं मिलानी. मुझे ये नहीं कहना अरे हाँ पता है भाभी ये अभी भी ऐसा करते, इनका गुस्सा तो ओ माय गॉड, मुझे ऐसा नहीं करना. क्योंकि सुमित उस टाइम पे स्माइल जरूर कर देंगे, वो शायद हंस भी लें, पर उनको उनका मान नहीं बढ़ाया मैंने, मैंने उनको नीचा गिरा दिया, राइट? तो मुझे क्या करना है कि अच्छा भाभी पता नहीं अभी तो ये इतना शांत स्वभाव में रहते हैं कि इनसे तो मैं ही बहुत कुछ सीख लेती हूँ, राइट? अब यहाँ पे मैंने अपने पति का मान बढ़ाया, तो हमें भी यही करना है कि जब भी कोई अगर आपके वाइफ की या आपके हस्बैंड की बुराई कर रहा है या उसकी लेग पुलिंग कर रहा है, तो प्लीज लेग पुलिंग में शामिल मत हो जाओ, इनफैक्ट आप उसको प्रेज कर दो, राइट? तो उससे आपका मान बढ़ जाएगा और आपका मान उस रिलेटिव की नजर में भी बढ़ जाएगा. तो ये एक तरीका है रिलेटिव्स के सामने भी रिस्पेक्ट लेने का, राइट? तो ये हमें याद रखना है. हाय अभिनव, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन. देन सिक्स्थ टिप है कि फुली एक्सेप्ट द कल्चर ऑफ योर हस्बैंड. जो आपके, क्योंकि हम जिस मुझे ऐसे लगता है कि कोई भी कंट्री में हम चले जाएं, वहां पे अभी तक तो मुझे जितना ध्यान है, हो सकता है कि एक दो कल्चर ऐसे हों जहाँ पे वाइफ के नाम से चीजें चलती हों, पर जितने कल्चर्स मुझे पता है और जिस कल्चर से मैं आई हूँ उसमें भी यही है कि हम हस्बैंड के नाम को आगे बढ़ाते हैं, राइट? तो अगर ये कल्चर है तो इस कल्चर को पलटिए नहीं, कोई बुराई नहीं है इसमें,
सबसे बड़ी पावर हम शक्ति हैं, एज अ फीमेल अगर हम शक्ति हैं तो हमारी पावर ही ये है कि हम किसी और को सरेंडर करके उससे उसके ऊपर राज करते हैं. ये एक्चुअली में पावर हमारे पास है एंड ट्रस्ट मी दिस इज अ पावर. हम ऐसा ही करते हैं कि हमारी हुकूमत चलती है सामने वाले को सरेंडर करके. तो ये करना है. तो जितनी भी वाइट्स यहाँ पे मुझे सुन रही हैं या आगे जाके सुनेंगी, मैं उनको यही कहना चाहूंगी कि आप पूरी तरह से अपने हस्बैंड के कल्चर को एक्सेप्ट कर लें. आप बहुत गर्व के साथ अपने हस्बैंड के लास्ट नेम को अपने नाम के साथ लगाएं. मतलब मैं जहाँ से आती हूँ, मैं थी प्रवीण भसीन. फिर शादी के बाद, क्योंकि कंडीशनिंग तो मेरी भी हुई थी, सीरियल तो मैंने भी देखे थे, तो शादी के बाद मैंने अपना नाम प्रवीण भसीन ही रखा, राइट. फिर धीरे धीरे जब मुझे हल्की हल्की समझ आती रही तो मैंने अपना नाम किया प्रवीण भसीन गुप्ता. फिर जब मुझे थोड़ी और समझ आई और मैं और ज्यादा मैंने अपना लिया अपने ही परिवार को, तो आज मेरा नाम है प्रवीण गुप्ता, राइट. तो आई एम प्राउड टू बी अ गुप्ता एंड आई एम प्राउड टू बी अ बनिया, राइट. मेरा डिसीजन था ना, मेरी शादी हुई है. अगर मेरा डिसीजन नहीं भी था, पेरेंट्स से मेरी शादी करी तो हो गई ना शादी. अब इस डिसीजन को मुझे बेस्ट बनाना है बाय फीलिंग प्राउड अबाउट इट. सो प्लीज एंश्योर, जितनी भी फीमेल्स मेरे को सुन रही हैं, दैट फुली एक्सेप्ट द कल्चर ऑफ योर हस्बैंड. इसमें आप नीचे नहीं होंगे, इनफैक्ट इसमें आप और आपके हस्बैंड दोनों का मान बढ़ेगा और आप दोनों एक इंस्पिरेशन की तरह जाने जाएंगे, राइट. और सिमिलरली सेवन, थैंक यू प्रीति भाभी ये लिखने के लिए, इसके ऊपर भी मैं आऊंगी क्योंकि ये मैंने एक बहुत ही अच्छे सीरियल में मैंने सीखा था, तो मैं इसके ऊपर जरूर अभी थोड़ा सा बताऊंगी. एंड सेवन पॉइंट है कि कन्विंस योर स्पाउस टिल दे गेट कन्विंस्ड बट नेवर लाइ. अपने स्पाउस को, मतलब अपने हस्बैंड को, अपनी वाइफ को तब तक, अगर आपको कुछ मनवाना है उनसे तो उनको तब तक कन्विंस करते रहो सालों साल जब तक वो मान नहीं जाते, पर उनसे छुपके नहीं आप कुछ करो. मैंने बहुत लोगों को देखा है, वो मेरे पास आएंगे और कहेंगे कि मेरे को ये सीखना है या मेरे को ये करना है, पर आप ना मेरे हस्बैंड को मत बताना. क्यों भाई, आपने ये बोलकर ही ना अपनी इज्जत मेरी नजरों में गिरा ली. क्यों? क्योंकि आप और आपके हस्बैंड एक नहीं है. हाउ डेयर यू से दिस कि ये मेरी वाइफ को मत बताना, ये मेरे हस्बैंड को नहीं बताना. दिस मींस कि आपका रिलेशनशिप कितना वीक है. आई एम सॉरी, ऐसे नहीं चलता. थैंक यू वेरी मच डेजी फॉर सेइंग दिस दैट यू ऑल्सो बिलीव इन दिस. तो आप अपने हस्बैंड को, आप अपनी वाइफ को तब तक कन्विंस कीजिए जब तक वो मान नहीं जाते. उनसे छुपकर अगर आप कुछ कर रहे हैं ना, तो जिनके सामने आप वो कर रहे हैं, जिन लोगों के सामने आप ये बोल रहे हैं कि मेरे हस्बैंड या मेरी वाइफ को मत बताओ, वो लोग मन ही मन आपका मजाक उड़ा रहे हैं. आप अपने आप को इंसल्ट नहीं कर सकते ऐसे. सो प्लीज डोंट डू एनीथिंग विच इंसल्ट योर सेल्फ, राइट. सो ये सेवन टिप्स हैं. एंड कमिंग बैक टू जो प्रीति भाभी ने बहुत ही खूबसूरत लाइन लिखी कि हम शक्ति तभी हैं जब हमारे साथ शिव हैं, तो मैंने एक बहुत खूबसूरत सी एक सीरीज देखी थी, आप सबने भी शायद देखी हो, देवों के देव महादेव. उसके ऊपर जब पार्वती जी शिव को पाने के लिए तपस्या करती हैं, तो कितना उनका टेस्ट लेते हैं शिव जी कि ऐसे करो वैसे करो, लाइक उनको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे होते, राइट. वो फिर भी उनके लिए तपस्या करती हैं. तो आई स्टिल रिमेम्बर जब पार्वती जी उनको पाने के लिए, शिव को पाने के लिए तपस्या कर रही थी, जब वो अपनी समाधि में जाती हैं, उसी समय शिव भी समाधि में चले जाते हैं. मतलब वो समाधि में जाने लगते हैं, मेडिटेशन में जाने लगते हैं, तो उनके सामने जो उनके शिष्य बैठे होते हैं, नंदी एंड ऋषि दधीच जी वगैरह, वो सब पूछते हैं कि आप क्यों तपस्या में जा रहे हैं. तो शिव कहते हैं अगर पार्वती को शिव के को पाने के लिए तपस्या करनी है, तो शिव को भी पार्वती को पाने के लिए तपस्या करनी होगी, राइट. पर शिव जी ने तपस्या शुरू तब की जब पार्वती ने इनिशिएट किया. मतलब इनिशिएशन शक्ति ने किया. सो सिमिलरली अगर मान लीजिए हम में से किसी को लगता है कि हमारे हस्बैंड शिव जैसे नहीं है तो मैं शक्ति नहीं बन पाऊंगी, ऐसा नहीं है. शक्ति तो हमेशा रहती है. शक्ति इज सर्वमान काइंड ऑफ थिंग, लाइक इट्स ऑलवेज प्रेजेंट. तो शक्ति अपना काम कर ले, शिव अपने आप बन जाएगा. शिव को अपने आप बनना होगा क्योंकि शिव तो शक्ति के बिना रह नहीं सकता है. शक्ति रह लेती है क्योंकि शक्ति नेचर
में भी शक्ति है, तो नेचर तो एग्जिस्ट कर लेती है, पर शिव शक्ति के बिना नहीं रह सकते। तो जैसे ही शक्ति अपने आप को इनिशिएट करेंगी, जैसे ही शक्ति अपनी शक्ति को पहचान कर अपनी शक्ति के अकॉर्डिंग काम करेंगी, शिव ऑटोमेटिकली शिव बंदे पूरे होते चले जाएंगे। दिस इज व्हाट आई वुड लाइक टू से ऑन दिस। सो आई फील कि विद दिस मैं काफी कुछ क्लियर कर पाई जो मैं करना चाहती थी इस एपिसोड के थ्रू। बाकी तो मुझे आप लोगों के कमेंट्स के साथ या सजेशंस के साथ या क्वेश्चन के साथ पता चल जाएगा। इफ यू वुड लाइक टू से समथिंग प्लीज फील फ्री टू डू दैट। एंड सुमित आई वुड लाइक टू आस्क फ्रॉम यू, क्योंकि अभी सामने मुझे आप ही नजर आ रहे हैं जो बता सकते हैं कुछ कुछ, तो यू कैन टेल। So this is indeed a great session, and the thoughts shared by you are really inspiring. Right, so it gives a different perspective to the things, the married life and the relationships. So thank you, Praveen. Thank you very much for sharing the insights, the knowledge, the wisdom. I hope everyone will be enjoying the session and will try to embed some of the things into their life. So thank you. Thank you very much, Sumit, for saying this. And I truly wish that jitne bhi logon ne hume join kiya hai, they got some perspective around it. एंड आई एम श्योर कि जितना भी पर्सपेक्टिव मिला है होगा आपको या एक्सपैंड हुआ होगा आपको, और जितने भी टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, हो सकता है ये टिप्स आपको लगे कि मैंने नहीं मानने, ठीक है ऐसा लग रहा है, इट्स ओके, हो सकता है, ये मुझे भी लगता था किसी टाइम पे, तो मैं ऐसा नहीं बोलूंगी कि ऐसे कैसे मैंने बोला आप मान नहीं रहे, तो क्योंकि ये मुझे भी लगता था, पर मैं अपने एक्सपीरियंस से ही आपको बताऊंगी कि ये चीजें मैंने खुद अपनी लाइफ की जर्नी से इम्प्लीमेंट करके ही सीखी हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एंड आई ट्रूली विश कि अगर आपका मन नहीं भी मान रहा ना, फिर भी एक बारी इसको ट्राई दे दो, एक बारी इसको करके देखो एंड सी व्हाट इट गिव्स यू। अगर आपके लिए काम करता है तो इसको यूज करते रहना, और अगर आपके लिए काम नहीं करता है तो एटलीस्ट आप ये बोल तो सकते हो कि ये मैंने ट्राई किया था, इसने मेरे साथ कुछ भी इस पे इसका कोई असर नहीं हुआ, सो देन यू कैन एक्चुअली डंप इट, राइट। सो प्लीज आई ट्रूली विश ऑल ऑफ यू, थैंक यू वेरी मच प्रीति भाभी, योर एनकरेजमेंट, योर लव मीन्स अ लॉट टू मी भाभी। एंड विद दिस आई ट्रूली विश एंड प्रे फॉर ईच एंड एवरी कपल हु इज हेयर एंड ईच एंड एवरी कपल जो हमें बाद में भी सुनेंगे कि भगवान, यूनिवर्स, Almighty, that power, जो भी है जिसमें भी आप मानते हैं, वो आप दोनों को सालों साल साथ रखें, हेल्दी, वेल्दी, प्रॉस्पेरिटी, लॉन्ग लाइफ एंड लॉट्स ऑफ रिसोर्सफुलनेस एंड फ्रूटफुलनेस के साथ। आई विश दैट ईच वन ऑफ यू सिटिंग हेयर गेट एवरीथिंग टूगेदर एंड फुलफिल योर विजन टूगेदर, जो आप लोगों ने सोचा है अपनी लाइफ के बारे में, with everything in your favor, with this love and this wish and this prayer for all of us, I feel let's call it a night, so that ki hum apna Sunday jo kal hai hum sab acche se enjoy kar sake time sir uthkar. Ha, main zyada der nahi karna chahti taki aapka sona der se ho jaye. Ha, thank you very much bhabhi, and I wish you the same. So with this, let's call it a night. Thank you very much everyone for joining in with my folded hands. Main aapko thank you bolna chahungi sabko. And yes, haan, bhool kaise sakti hu main. Next Saturday hum milenge in-laws and you ko cover karne ke liye. Arre, ye to bada mazedar session. I love it, haan, because I love my in-laws. So, hum next week cover karenge Saturday ko 9 PM to 10 PM in-laws and you. So please come soon. I am waiting for you. Or in case aapke kuch questions hai already jo aap chahte hai ki main pehle se hi ready karke rakhu jo main cover kar sakun, to aap mujhe comment box mein bhi likh sakte hain. Theek hai? So lots of love to all of you. See you again next Saturday in episode number 8, in-laws and you. Please take care. Bye-bye.